हेलो फ्रेंड्स, एचपीएस दादी अम्मा के नुस्खे चैनल पर आपका स्वागत है। खांसी के लिए कुछ घरेलू उपचार के बारे में बात करेंगे। तुलसी का रस 3 से 5 ग्राम लेकर उसमें मिश्री मिलाकर चाटने से खांसी ठीक होती है। अदरक का रस 5 ग्राम में शहद डालकर चाटने से बहुत लाभ होता है, खांसी ठीक होती है। शीतोपलादी चूर्ण शहद में मिलाकर दिन में 3-4 बार चाटने से खांसी ठीक होती है। सौंठ के चूर्ण में काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर शहद के साथ चाटने से खांसी में बहुत लाभ मिलता है, खांसी ठीक होती है।